जब रावण माता सीता का हरण करके उन्हें लंका ले जा रहा था, तब रास्ते में जटायु ने यह दृश्य देखा। जटायु वृद्ध थे, उनके शरीर में पहले जैसी ताकत नहीं थी, लेकिन उन्होंने सोचा, यदि मैं आज अधर्म के सामने चुप रहा तो मेरा जीवन व्यर्थ है। रावण, जब तक जटायु जीवित है, तू सीता माता को लेकर नहीं जा सकता। इसके बाद जटायु ने अकेले ही रावण से युद्ध शुरू कर दिया। उन्होंने पूरी शक्ति से माता सीता की रक्षा करने का प्रयास किया, लेकिन रावण ने क्रोध में आकर रावण ने जटायु के पंख काट दिए। जटायु घायल होकर भूमि पर गिर पड़े। कुछ समय बाद जब श्री राम वहां पहुंचे तो जटायु ने अंतिम सांसों में पूरी घटना बताई। श्री राम की आंखें नम हो गईं। उन्होंने जटायु को अपने पिता समान सम्मान दिया। ये रामायण की प्रेरणादायक कथा हमें सिखाती है कि धर्म की रक्षा के लिए साहस जरूरी है। उम्र नहीं बल्कि हिम्मत सबसे बड़ी ताकत होती है, और सच्चा योद्धा वही है जो सत्य के लिए खड़ा हो। जय श्री राम।